ने लग जाए। खामोशी में बैठ, जब तुम्हारे चेहरे पे वो छोटी सी मुस्कान आए तो बस एक बात याद रखना, एक दिन प्रभु स्वयं कर्मों का परिणाम बन के आएंगे। तुम्हारे चुप रहने का मतलब वो इस दुनिया को समझाएंगे। तुम्हारी आंखों से गिरा हर कतरा फिर वो गिन कर आएंगे। फिर वो उन सब चीज़ों का हिसाब भी करके जाएंगे। इंसान की अदालत में शायद तुम हार भी जाओ, पर भगवान की अदालत में शब्द नहीं